Welcome back, my dear kids. How are you? I hope you all are fine. So today we will start another topic of our English primer book by Coral Publisher. और आज हम जो टॉपिक पढ़ेंगे उस टॉपिक का नाम है फोनिक साउंड ऑफ लेटर ए। आज हम ए की फोनिक साउंड के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। लुक एंड रीड अलाउड, देखो और पढ़ो। सबसे पहली पिक्चर है कैट की, CAT कैट एंड MAT मैट, FAN फैन, PAN पैन, TAP टैप, MAP मैप, BAG बैग, TAG टैग, LAD लैग एंड DAD डैड। ये सब क्या है? ए लेटर्स की वर्ड है। सबके मिडिल में क्या आ रहा है? लेटर ए आ रहा है। रीड सम मोर वर्ड्स। अब हम कुछ और वर्ड्स पढ़ेंगे। AT साउंड के वर्ड हैं, AN साउंड के वर्ड हैं, AP साउंड, AG साउंड एंड AD साउंड के वर्ड है। RAT रैट, HAT हैट, FAT fat, CAT cat, BAN ban, CAN can, MAN man, VAN van, CAP cap, LAP lap, NAP nap and GAP gap, RAG rag, LAG lag, SAG sag, WAG wag, SAD sad, HAD had, BAD bad and MAD mad. Now we will learn about ALL sound. BALL ball, CALL call, FALL fall and HALL hall. Now time to learn with fun. Question number 1. Read the words aloud. Circle the correct word that matches with the picture. अब आपको क्या करना है? जो वर्ड्स दिए हुए हैं उन्हें क्या करना है? Now what you have to do, कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, इन्हें पढ़ना है और हमें उस वर्ड को सर्कल करना है जो पिक्चर से मैच कर रहा है। तो चलिए करते हैं। PAN पैन, FAN फैन एंड VAN वैन। तो बताइए कौन सा वर्ड पिक्चर से मैच कर रहा है? पिक्चर से मैच करेगा FAN फैन। नेक्स्ट CAP कैप, TAG टैग एंड BAG बैग। तो पिक्चर से वर्ड मैच करेगा BAG बैग। MAT मैट, RAT रैट एंड CAT कैट। पिक्चर से मैच करेगा वर्ड रैट। GAP गैप, NAP नैप एंड TAP टैप। तो करेक्ट वर्ड है TAP टैप। क्वेश्चन नंबर 2. लुक एट द पिक्चर्स एंड कंप्लीट द वर्ड। अब पिक्चर दी हुई है, हमें वर्ड को कंप्लीट करना है। पहली पिक्चर है HAT हैट। H लिखा हुआ है, T लिखा हुआ है, हमें लिखना है A। बन गया HAT हैट। नेक्स्ट पिक्चर को देखिए और वर्ड बताइए क्या बनेगा। V और N के बीच में आएगा वर्ड A, VAN वैन, CAP कैप, LAD लैड। क्वेश्चन नंबर 3. मैच द पिक्चर्स विद देयर नेम। अब पिक्चर को हमें उनके नेम से मैच करना है। पहली पिक्चर है पैन की, तो पैन के स्पेलिंग क्या होते हैं? PAN पैन। नेक्स्ट BAT बैट, CAT कैट एंड VAN वैन। क्वेश्चन नंबर 4. सर्कल द वर्ड दैट राइम्स विद नेम ऑफ द पिक्चर गिवन। अब हमें उस वर्ड को सर्कल करना है जो पिक्चर वाले वर्ड से क्या कर रहा है? राइम कर रहा है, उससे मिलता जुलता है।
पहली पिक्चर है कैट, CAT कैट, तो उससे कौन सा वर्ड मैच कर रहा है या सेम राइम का है? MAT मैट, PAN पैन या CAP कैप? तो पिक्चर के नेम से राइम वर्ड मैच करेगा MAT मैट एंड CAT कैट। SAG सैग, MAP मैप एंड VAG वैग। पिक्चर है टैप की, तो वर्ड जो राइम कर रहा है सेम साउंड का वो है MAP मैप। Next, you have to do by yourself.